आज हमारे बीच में पेशेंट है जो क्रोनिक पेन और एक्यूट पेन दोनों पेन से हमारे पास आए थे। तो आज उनका 3 से 4 दिन हो गए। उनका ट्रीटमेंट करने के बाद हम आज फाइनल उनका कैरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट कर रहे हैं। उनको नी पेन का भी प्रॉब्लम, क्या प्रॉब्लम था आप? जी, बैक पेन का। हाँ बचपन में गिरे हुए थे। हाँ। हाँ, तो वो अभी तकलीफ बहुत बढ़ गई थी, इसलिए आपके पास। अच्छा। तो कितना टाइम हो गया अपने पास ट्रीटमेंट को? 4 से 5 दिन 4 से 5 दिन हो गए। अच्छा, और आपका नी पेन का भी प्रॉब्लम था ना? जी हाँ। अच्छा, तो आज हम इनका कैरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट कर रहे हैं। L4 L5 के पास इनको गिरने की वजह से नर्व कॉम्प्रेस हो रही थी। ये क्रोनिक पेन था।